हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे एसएससी के टाइपिंग टेस्ट के बारे में, सीएचएसएल और सीजीएल के लिए। तो टाइपिंग टेस्ट कैसे करें और हैंड सही कीबोर्ड पर कैसे फिट करें, तो चलिए मैं कुछ बताता हूँ। तो सबसे पहले अपना दोनों हैंड, जो अंगूठे है, अंगूठे को पहले कीबोर्ड पर स्पेस बार पर इस तरह रखेंगे, और फिर जो सबसे इधर वाली उंगली है उसको ए पर, फिर उससे पहले यस, फिर डी, फिर एफ, फिर इसी तरह यह भी सेट करेंगे। जो यह है इसको जे पर और बीच वाले को के पर, फिर यल, फिर इस पर डॉट वाले बिंदु। इस तरह हो गया। फिर यहाँ पर जो एफ बटन है और जे बटन है, इन दोनों बटन के नीचे खुरदुरा टाइप रहेगा, इसे लाइन खींचा रहेगा। तो इसे आप समझ जाएंगे कि जो फिंगर है पहले एफ, बाएं हाथ की फिंगर एफ पर रहनी चाहिए, अंगूठे से सटी हुई फिंगर, और दाएं हाथ के अंगूठे से सटी हुई फिंगर जे पे रहनी चाहिए। तो हम इस तरह रख लेंगे। जैसे देखिए, पहले अंगूठे रखें, फिर एफ पे रखूँगा, फिर डी, फिर एस, फिर ए। तो हमें मान लीजिए अभी ये सब नहीं, जब आप शुरू में टाइपिंग करेंगे ना, तो ये फिंगर नहीं, इसे जानेंगे उठ नहीं रही है। तो आप धीरे धीरे प्रैक्टिस जब करेंगे और सीधे देखिएगा, जैसे सीधे सीधे देखते देखते करिएगा प्रैक्टिस, तो ये फिंगर उठने लगेगी अपने आप। यहाँ पर शिफ्ट प्रेस कर देंगे, ए प्रेस करेंगे, और इसको थोड़ा इस पर ज़्यादा बल मत लगाइएगा, जैसे कि अपना सारा फोर्स कीबोर्ड पर रख दें। हल्के हाथ से पहले करिएगा टाइपिंग, धीरे धीरे, जैसे भी हो धीरे धीरे करिएगा टाइपिंग, तब सही रहेगा। और चलिए इसके बाद दिखाता हूँ कैसे टाइपिंग किया जाता है। ये तो बस ऐसा कि कीबोर्ड पर हैंड कैसे रखें, तो इसी तरह रखिएगा हैंड, दोनों हैंड से सीधे इस तरह। जे इस हाथ से शुरुआत हो गई अंगूठे, फिर जे, फिर के, यल, इस तरह सटे। ये उंगली, चारों उंगली जो है इस सटे बटन पर रहेगी, अंगूठे की इधर जे से शुरुआत होगी और जहाँ तक जाए इस तरह रख लीजिएगा। तो अपना टाइपिंग इस तरह करिएगा। इसको कंट्रोल हुआ, शिफ्ट हुआ, शिफ्ट कंट्रोल का तो ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहेगी, कैप्स लॉक और शिफ्ट की, और ये फिंगर की कितनी ज़रूरत पड़ेगी। हे गाइस, देखिए अब मैं टाइपिंग स्टार्ट करने वाला हूँ। 2 मिनट की टाइपिंग रहेगी, और देखते हैं एक्यूरेसी कितना रहते हैं और स्पीड कितना रहता है, ठीक ना। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ अब। देखिए गाइस, मैं इस तरह हैंड रखूँगा अपने, पहले ये बायां हाथ रखा और फिर दायां हाथ। अब टाइपिंग शुरू करूँगा। तो गाइस ये सही हो गया है, अब मैं शुरू करने वाला हूँ। वो थोड़ा मोबाइल ऐसी है ना कि उस पर वर्चुअल कीबोर्ड शो करने लगता है स्क्रीन पर, तो इसीलिए लेट हो गया। अब मैं शुरू कर रहा हूँ टाइपिंग। तो ये स्टार्ट। भाई सब शुरुआत में आराम से किया करिए, इससे क्या होगा, जो फिंगर होंगी थकेंगी नहीं। आप बार बार टाइपिंग करेंगे तो उससे आपके फिंगर थक जाते हैं ना, तो एक बार में मतलब किया करिए, उससे रहेगा तो फिंगर थकती नहीं है सब। मैं तो सीधे बैठा ही नहीं हूँ वीडियो की वजह से, नहीं तो ऐसी कि नहीं तो ये छोटे छोटे लेट वर्ड को लिखने में ज़्यादा समय नहीं लेता। तो अब देखते हैं 2 मिनट की टाइपिंग में कितना में स्पीड मेरी रहती है। वैसे गाइस मैं CHSL फेल हो चुका हूँ, बस मैं ये वीडियो उसी तरह बना रहा हूँ कि मेरी टाइपिंग भी बनी रहे। CHSL में गाइस वैसे 35 की स्पीड चल जाती है, पर आप लोग बहुत ज़्यादा सीखिए, क्योंकि एग्ज़ाम सेंटर पर जो कीबोर्ड होते हैं ना, वो बहुत हार्ड रहते हैं। मतलब उन लोग कीबोर्ड एकदम बेकार रहेंगे किसी सेंटर पे, यही प्रॉब्लम आती है बस। देख रहे हैं ना, मेरा 20 है। तो टाइपिंग ख़त्म हो गई।
मैं इसलिए नहीं कर पाया, मेरा उसे मेरे मैं उल्टे बैठा हूँ ना, बैठा किसी और तरफ हूँ और हाथ किसी और तरफ है, इसलिए नहीं कर पाया जल्दी जल्दी वीडियो बनाने के चक्कर में। और कैमरा मैं